और इसीलिए हमें वेल्डिंग की लाइट कभी भी नंगी आंखों से नहीं देखनी चाहिए, क्योंकि तुम्हें अंदाजा भी नहीं है ये कितनी ज्यादा खतरनाक है। पर क्यों, ऐसा क्या है इसमें? तो सुनो, जब वेल्डिंग करी जाती है तो वहाँ से खतरनाक यूवी लाइट निकलती है, और वो भी एक नहीं 3 ABC, मतलब आंखों का सत्यानाश करने का पूरा इंतजाम है। यूवी बी और सी तो आंखों के लेंस को खराब कर देती है, पर यूवी ए भाई साहब ये तो आंखों को फाड़ के अंदर चली जाती है और डायरेक्ट रेटिना पर अटैक करती है, जिससे मोतियाबिंद होना तो पक्का है। और भाई वेल्डिंग करते वक्त मेटल के छोटे छोटे पार्टिकल्स हवा में उछलते हैं, जो अगर तुम्हारी आंखों में चले गए तो सोने पे सुहागा, परमानेंट अंधे हो जाओगे।